दुनिया का सबसे ऊंचा टेनिस कोर्ट कहाँ है? बुर्ज अल अरब होटल के ऊपर है। यह जमीन से 650 फीट ऊंचा है। विश्व में सर्वाधिक मतदाताओं एवं युवा जनसंख्या वाला देश कौन सा है? भारत। उस ग्रह का नाम बताइए जिस पर सबसे ज्यादा चांद पाया जाता है? बृहस्पति, जुपिटर। दुनिया की सबसे लंबी घास किसे कहा जाता है? बांस को। वह कौन सा जीव है जो पैदा होने के 2 महीने बाद तक सोता रहता है? भालू। ऐसा कौन सा पक्षी है जो कभी भी धरती पर पैर नहीं रखता है? भारत के महाराष्ट्र राज्य का राजकीय पक्षी हरियल।